आज का शिकार दोस्तों ज़बरदस्त नंग देख सकते हैं आप भाई। दुश्मन फ्रॉक, ये दुश्मन फ्रॉक के ऊपर निकाला है दोस्तों। ये दूसरा नंग है आज का। पहला छोटा नग था, ये अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही शानदार शिकार हुआ है भाई। दुश्मन फ्रॉक रील मेरी है लुकाना 200 प्रेडिएटर वेट कास्टिंग और रॉड है 10 स्क्वाड्रन 7 फीट। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है।